अपना ब्लॉग अभी से स्टार्ट कर दूँ। चाय वाय पी लिया हम लोगों ने और आज चिकन खाने का मन कर रहा है तो हस्बैंड गए हैं चिकन लेने के लिए। चिकन और बासमती राइस विद सैलड बनेगा। अभी बज रहा है 6। देख रही हूँ टीवी, खा रही हूँ हाजमोला। तो एक वीडियो आज मैं पब्लिश कर रही हूँ तो आज वो चला जाएगा, आप लोग देखना। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब। खाना खाने के बाद हम लोग सो गए थे और कोई आया था हमारे घर में तो उससे बातचीत करते समय रात सीख गया था और फिर और क्या ब्लॉग बनाओ इसलिए नहीं बने। हम लोग खा पी के सो गए थे। सुबह उठे 10 बजे क्योंकि बारिश इतना हो रहा था और सुबह उठे फिर मैगी खाया ब्रेकफास्ट में। अभी बन रहा है खाना, खाना बनने के बाद मैं नहा लूँगी। खाने में बन रहा है मटर आलू का सब्जी और करेला मसाला। वो हस्बैंड बनाते हैं, मुझे पता नहीं कैसे बनता है तो मैं रेसिपी आपको दिखा दूंगी कैसे बनता है। और चावल, मटर आलू की सब्जी, करेला भाजी और सैलड बन रहा है खाने में, वही हम लोग खाएंगे। और फिर मैं भी नहा लेती हूँ। अभी मैं मटर आलू को फ्राई कर रही हूँ। मटर आलू ना जो कवर में होता है ना वही अच्छा होता है, जो फ्रोजन मटर होता है ना वो अच्छा नहीं होता क्योंकि उसका मटर आलू की सब्जी अच्छा नहीं बनता है, वो उसका टेस्ट ही नहीं आता है। तो ये जो कवर वाला है ना उसका अच्छा होता है, तो वही मैं बना रही हूँ। तो मटर आलू का रेसिपी मैं शेयर नहीं करूँगी क्योंकि मैंने पहले भी शेयर किया है, तो मैं नहीं दिखाऊंगी। मैं सिर्फ करेला का जो है रेसिपी मसाला करेला वो मैं शेयर कर दूँगी, ठीक है। करेला है, ये करेले में जाएगा टमाटर और ये उसका थोड़ा अंदर का जो होता है गुट्टी वगैरह, और ये लहसुन अदरक का पेस्ट, ये थोड़ा प्याज, बस इसमें जाएगा। It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save it now. Oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. मसाला करेला बन चुका है, मैं दिखाती हूँ कैसा बना है। इसका जो रेसिपी हम लोग बाद में बता देंगे। मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि हम लोग को मतलब 2 बज गए, खाना खाने में 2:30 बज जाएगा, इसलिए अभी खाना खाएंगे हम लोग। तो मैं दिखा देती हूँ कैसा बना है। मसाला करेला अच्छा हुआ था, पर करेला कड़वा ही होता है ना तो थोड़ा कड़वा था, बाकी सब अच्छा था। उसमें मसाला, ग्रेवी, ये वो सब कुछ। तो उसमें क्या क्या रेसिपी डाला था वो अदरक, लहसुन और उसके बाद वो करेला का जो बीज रहता है उसको और टमाटर फ्राई के अच्छे से मसाला डाल के हमने हाफ बॉइल किया, उसमें डाल दिया अंदर मसाला और हमें फ्राई कर दिया। फिर क्या खाए टेस्टी हमें। करेला ना मोटा वाला करेला मत लेना, अगर आप लोग को बनाना है ऐसा खाना है तो
पतला करेला लेना, जो मतलब छोटा हो, इतना मोटा और बड़ा वाला ना हो, वो टेस्ट नहीं लगता, वो थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो ये थोड़ा कड़वा हो गया था पर अच्छा ही था, है ना, थोड़ा मोटा था। तो थोड़ा पतला वाला करेला लेना, पतला वाला भी मिलते हैं ना वो। तो हम लोगों ने खाना खा लिया, अभी मिलते हैं शाम को, ठीक है। अभी थोड़ा आराम करेंगे, बज गया है 3, देख रहे टीवी। बना रही हूँ चाय, बज गया है 6।